فاتحة الأرواح المؤمنين والمؤمنات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم يا من نور قلوبنا بأنوار المحبة العلوية وأكمل لنا ديننا بالولاية المرتضوية وأتم نعمته علينا بالهداية الحيدرية. ونصلي ونسلم على الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق والمعلن الحق بالحق حبيبك وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآل محمد. صلى الله عليه وعلى أهل بيته الأطيبين الأئمة الهداة المعصومين أهل الذكر وأولي الأمر وأمناء رب العالمين ولا سيما النور على النور في التخياء الديجور والإمام المنصور والسراج المستور مهدي هذه الأمة وخاتم الأئمة إمام زماننا الحجة ابن الحسن العسكري عجل الله تعالى فرجه الشريف الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولعنة الله على من لم يقر بولايتهم أو عد نفسه في عدادهم أو قاس غيرهم بهم أبد الآبدين ودهر الداهرين. شب جمع محرم الحرام کی جلے آقا عبداللہ الحسین علیہ السلام کی خدمت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أبا عبد الله يا حسين ابن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا اسمعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهنا عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. ملك نار الصلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ملك سلوات بيته محمد وعلى محمد بر اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى عشر محرم الحرام سن 1443 ہجری سلسلہ فکر مسلسل آگے بڑھ رہا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام سے متعلق قرآن کریم میں جو آیات ہیں بالواسطہ یا بلا واسطہ اس پہ بات کی جائے اور کوشش کی جائے کہ ہم اپنی معرفت کو بڑی مزید بڑھا سکیں. الحمدللہ یہ ہمارے بزرگان اسلاف سے طریقہ کار رہا ہے کہ جیسے ہی خطبہ ختم ہوتا ہے ہم صلوات کے ذریعے سے مجلس کا آغاز کرتے ہیں اور مل کے صلوات بیت محمد اور آل محمد پر. اللہم صلی اللہ محمد وعجل فرجہ. اس درود ہی میں بڑی گہرائیاں ہیں اگر کوئی غور کرنا چاہے تو. ہمارے پاس روایات موجود ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام حضرت حوا علیہ السلام وہاں جب ازدواج ہوا ان کا
तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि वदफा महरहा, ए आदम तुम हव्वा का महर अदा करो, इलैया यानी मेरी जानिब उस उनका महर अदा करो। तो फ़क़ाल आदम, हज़रत आदम ने कहा कि माँ महर या रब्बे, ए परवरदिगार हव्वा का महर क्या है। ये बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 15 में हदीस मौजूद है। तो अल्लाह सुबहानहु तआला ने कहा था तुसल्ली अला हबीबी मोहम्मद अशरा मर्रात, मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आल पर 10 मरतबा दुरूद भेजो, ये खुद ब खुद तुम महर और हमारे। तो दुरूद का जो सिलसिला है आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के जिक्र का सिलसिला, वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खिलकत से पहले भी है और उनकी खिलकत के बाद भी लम्हा बलम्हा हर हर मकाम पर, जैसे कि हमने कलर्स किया था कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई उन खबसा तयबा की वजह से और उन नामों की वजह से जिनमें अब अब्दुल्ला हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम गिरिया करने लगते थे। तो हजरत आदम के इज्दिवाज पर भी अल्लाह ताला ने कहा कि ऐ आदम आप मेहर अदा करना चाहते हैं तो दुरूद भेजें मोहम्मद पर और उनकी आल पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हत्ता ये कि जो हमारा ये दुरूद भेजना है ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से उस वफादारी का इजहार है, अब अब्दुल्ला हुसैन अलैहिस्सलाम उनके खानवादे से उस वफादारी का इजहार है कि जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हमारी रूहों से आलम अलस में वादा लिया था। ये रिवायत मौजूद है, रिवायत मौजूद है हमारे सातवें मौला और आका इमाम अबू इब्राहिम मूसा इब्न जाफर अल काज़िम अलैहि सलातु व सलाम की। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद के जब तुम दुरूद भेजते हो तो ये हमसे उस वफा का इजहार होता है, उस मीसाक का जो अल्लाह सुभान व तआला ने तुमसे आलम अलस में लिया था, वो जो हमने इकरार किया था ना कि हम ऐ परवरदिगार तू हमारा रब है, रसूल अल्लाह उन्हें हम नबी मानते हैं और अली इब्न अबी तालिब को इमाम मानते हैं, उस वफा की तजदीद का नाम है इस दुनिया में दुरूद भेजना। गौर कीजिएगा, खुद तहजीबुल अहकाम में रिवायत मौजूद है, खुद कुरान की आयत के जेल में वाइदा खदा रब्बो का मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम, जब अल्लाह सुबहानहु व तआला ने बनी आदम को उनकी पुश्तों से निकाला, ज़ुर्रियत आस्ते आस्ते आगे बढ़ने लगी और अल्लाह ने कहा गवाह बनाया उन सबको कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। कालू बला, उन सब ने कहा कि परवरदिगार तो हमारा रब है, शहीद ना हम गवाही देते हैं। अंतकुल यौमल क़ियामत इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफिलीन, तो अल्लाह ने कहा कि क़यामत तक इस गवाही को देते रहना, ऐसा ना तुम गफलत करने वालों में पड़ जाओ। तो हमारी अरवाह ने अल्लाहुम्मा बला सबने कहा कि परवरदिगार हम गवाही देते हैं, शहीद ना बिमन ने का वलुत्फ का, हम तेरे लुत्फ और एहसान की गवाही देते हैं, बिअन्नक अंतल्लाह इस बात की गवाही देते हैं कि तू ही खुदा, ला इलाहा इल्ला अंत, तू ही तेरे अलावा कोई माबूद नहीं, रब्बुना तू हमारा रब है, व मुहम्मदुन अब्दुका व रसूलुका, और अब्द परवरदिगार और रसूल परवरदिगार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीयुना व हमारे नबी हैं, व अलीयुन अमीरुल मोमिनीन व हुज्जतुल उज़्मा व आयतुकल कुबरा व नबौल अज़ीम, और इब्न अबी तालिब अमीरुल मोमिनीन है, हुज्जत उज़्मा है, आयतुल कुबरा है, यानी अल्लाह से की सबसे बड़ी निशानी अली इब्न अबी तालिब है, व नबौल अज़ीम अज़ीम तरीन खबर है अली इब्न अबी तालिब। ये किताब तहज़ीबुल अहकाम में भी आज मौजूद है, किताब अल काफी में रिवायत मौजूद जिल्द नंबर 2 में इसी आयत के ज़िल में कि अल्लाह ताला ने इकरार लिया तो अल्लाह ने कहा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, व अन्न हाज़ा मुहम्मदुर रसूली, और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे रसूल हैं, व अन्न हाज़ा अलीयुन अमीरुल मोमिनीन, और ये अली अमीरुल मोमिनीन है। रसूल अल्लाह ने फकत गदीर में नहीं कहा था मन कुंतु मौला फहाज़ा अलीयुन मौला, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अलस में कहा था अन्न हाज़ा अलीयुन अमीरुल मोमिनीन, ना हैदरी या अली ये फकत हमारी और आपकी बात नहीं हो रही, कालू बला सब नबियों ने इकरार किया, ये किताब अल काफी से रिवायत सुना रहा हूं, अंबिया ने जब इकरार किया फसबतत लहुमुन नबुवा, इस इकरार की वजह से उनकी नबुवत साबित हुई। या अल्लाह या अल्लाह। अच्छा कुछ बातें ऐसी होती हैं मेरे और कोई मुसलमान भाई माने ना माने, मैं उस वक्त उनसे मुखातब ही नहीं हूं, मैं तो फकत अपने मोमिन भाइयों से रोकता हूं कि किताब काफी से रिवायत दर्ज कर रहा हूं। देखिए ऐसा बहुत मरतबा हुआ, खुतबा की भी एक मजबूरी होती थी कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के फजाइल को जब उन्हें बयान करना है तो उन्हें मद्दे मुकाबिल की किताबों से बयान करना है ताकि साबित हो सके, लेकिन हम उसी में इतना ज्यादा उलझ कर रह गए कि जो हमारी मोतबर किताबों में अहले बैत अलैहिस्सलाम के फजाइल थे वहां पर निगाह नहीं गई बसा औकात या बयान नहीं हुआ, वहां पर मद्दे मुकाबिल की किताबों में फजाइल मौजूद है वो भी बहुत आली और अरफा है उसमें कोई शक नहीं, लेकिन असल जो खुदा पहचानवाना चाहता है कि तुम अहले बैत को तुम मोहम्मद और आले मोहम्मद को कैसे पहचानो, वो फकत उनकी दुनिया में शुजात के जरिए या सखावत के जरिए नहीं है, अहले बैत अलैहिस्सलाम को पहचानो कि अंबिया को नबूवत उस वक्त मिली जब उन्होंने विलायत अली इब्न अबी तालिब का इकरार किया।
फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उलुल अज़म अंबिया से इकरार लिया, पहले सारे अंबिया से लिया, उसके बाद उलुल अज़म अंबिया से इकरार लिया। जब अंबिया ने इकरार किया उन्हें नबूवत मिली। उलुल अज़म अंबिया आते पांच है, हजरत नूह, हजरत इब्राहिम, हजरत मूसा, हजरत ईसा और सरकार खत्मी मर्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुजूर के बारे में तो खुद इकरार लिया जा रहा था उन मजीद चार अंबिया से, कि उलुल अज़म अंबिया से इकरार लिया कि अन्नी रब्बुकुम, मैं तुम्हारा रब हूं, मुहम्मदुर रसूलि व अलीयुन अमीरुल मोमिनीन व औसियाहु मिन बादी वला तो अमरी, और अली के जो वसी हैं, अली इब्न अबी तालिब के बाद वो मेरे उलुल अम्र हैं, इकरार करो। व खुज़ानु इल्मी, मेरे इल्म का खजाना है, अल्लाह इकरार ले रहा था उलुल अज़म अंबिया से। अली को असहाब के तकाबुल में ना लेकर आए कि अली फला साहबी से बुलंद है, फला साहबी से बुलंद है, ये तौहीन है अली इब्न अबी तालिब है। उलुल अज़म अंबिया से अल्लाह इकरार ले रहा है कि अली इब्न अबी तालिब के इल्म का इकरार करो कि वो मेरे इल्म के खजाना दार है। तमाम है, तमाम औलिया जो अली इब्न अबी तालिब की बात है। फिर हत्ता हजरत हुज्जत का नाम है, यहाँ पे मैं किताबुल काफी के बाद पढ़ा, वा अन्नल महदी अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ अंतसरु बिही लदीनी, और ये भी इकरार करो, तमाम अंबिया से अल्लाह ने इकरार लिया कि महदी वो मेरे दीन के नुसरत करने वाले हैं, उन पर भी ईमान लेकर आओ, वो मेरी दौलत का इजहार करेंगे और मेरे आदा से इंतकाम लेंगे। सुभान अल्लाह, ये बात हो रही आलम अरवाह की। लिहाजा सरकार खत्मी मर्तबत मुरसल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि लौ यअलमन नासु मता सुम्मी अलीयुन अमीरुल मोमिनीन, अगर इंसानों को पता चल जाए कि अल्लाह ने अली को कब अमीरुल मोमिनीन कहा, आज दुनिया में नहीं कहा, कब कहा अमीरुल मोमिनीन, अगर इंसानों को पता चला ना, मा अनकरु फजला, कोई एक भी उनकी फजीलत का इनकार करने वाला बाकी ना बचे। जंगल पहाड़ करते हैं नादे अली अली, हम सब की मुश्किलों को हल करे मुश्किल कुशाली, नारे हैदरी। क्या कहना, मेरे साथ रहेगा, मुझे आना इसी आयत के जरिए से अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम तक, लेकिन मुझे यकीन है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यकीनन राजी होंगे कि अगर उनके बाबा के फजाइल का मैं जिक्र कर दूं यहाँ पर, क्योंकि रब बनता है फिर आगे का कोई एक भी इनकार करने वाला ना हो कि अली इब्न अबी तालिब को कब कहा गया अमीरुल मोमिनीन, अगर लोगों को पता चल जाए। फिर हुजूर ने कहा कब, अल्लाह ताला ने कहा सुम्मी अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह ताला ने अमीरुल मोमिनीन यानी अली का नाम अमीरुल मोमिनीन रखा। वह आदम व बैन रूह वल जसद, अभी आदम बने नहीं थे, रूह और उसके बाद खुद कालत मलाइका, रिवायत आगे बढ़ती है कि मलाइका ने उस वक्त ये कहा कि ऐ परवरदिगार, भला हम खुद इकरार करते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला ने तू हमारा रब है और मोहम्मद जना नबी है, वो अली अमीरुकुम, अल्लाह ने कहा अली तुम्हारा अमीर है। यानी लिहाजा किसी फारसी ज़बान के शायर ने कहा किताब फ़ज़ल तुरा आब बहर काफी नीस्त के तर्क नम सरे अंगुज फसफ बिशुमरम, ए अली आपके फजाइल जो हमें सामने नजर आते हैं ये तो खुद हमने जितना थोड़ा सा गौर कर लिया और थोड़ा हम तक पहुंच गया हमारी अकल के मुताबिक, वरना जो असल फजाइल अमीरुल मोमिनीन है, ए अली आपके फजाइल को समझने के लिए समंदर का पानी भी काफी नहीं है, किताब फजल तूरा आप बहर काफी नहीं, इसके तर्क नम सरे अंगुज पर सफे बेशुमर, कि मैं उस समंदर के पानी से फजाइल लिखूं आपके, का नहीं, मैं अपनी उंगलियों को तर करूं और आपके फजाइल को काउंट करना शुरू करूं, उसके लिए समंदर का पानी काफी नहीं है। क्या कहने, नारे हैदरी मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये तमाम अहदीस की रोशनी में हुजूर ने बयान किया, और इसके तो कम से कम 8-10 हवाले अहले सुन्नत किताबों के मौजूद है कि अगर सारे इंसान लिखने बैठ जाए और सारे जन हिसाब करने लगे और सारे दरख्त कलम बन जाए और सारे समंदर स्याही बन जाए तो अली इब्न अबी तालिब के फजाइल को लिख नहीं सकते, नहीं का काउंट नहीं कर सकते। किसी अरब शायर ने कहा कि जमाना बांझ है, बांझ यानी उसमें कैपेसिटी नहीं है, उसमें सलाहियत ही नहीं, जमाना बांझ है कि अली इब्न अबी तालिब की कोई मिसाल ला सके, मुमकिन नहीं। आलम इम्कान, आलम इम्कान का जो मरकज है वो अली इब्न अबी तालिब है, ये मौला ने खुद अपने आप को नहजुल बलागा में कहा, अली मौला अल-मोमिनीन है, अली यासूबुद्दीन है, अली नबा अज़ीम है, अली मुबीदु शिर्क वल मुशरिकीन है, अली क़ासितीन वल क़ासितीन वल मारिकीन है, अली अबुल यतामा वल मसाकीन है, बाबू हिकमत रब्बिल आलमीन है, उमूदुद्दीन है, अव्वलुल आबिदीन है, अली शबीह हारून है, अली नफ्सुर रसूल है, अली ज़ौजुल बतूल है, अली सैफुल्लाहिल मसलूल है, अली अमीरुल बरारा है, कातिलुल फजरा है,
قسیم الجنت من نار ہے, صاحب اللواء ہے, سید العرب ہے, کشاف القرب ہے, صدیق اکبر ہے, علی ابو سبتین, علی ذوالقرنین ہے, علی ہادی ہے, علی داعی ہے, علی شاہد و مشہور ہے, علی غرۃ المہاجرین ہے, علی صفۃ الہاشمیین ہے, علی کرار غیر فرار, علی برادر جعفر طیار, حازم الاحزاب ہے, حازم الاسلام ہے, معز الاولیاء ہے, مذل الاعداء ہے, اخطب الخطباء ہے, امت اہل القصہ ہے, امام الائمہ والاتقیاء ہے, قائد اہل البتہ ہے, ابو سید الشہداء ہے, ممیت البتہ ہے, محی السنہ ہے, موضع العجب ہے, سردار عرب ہے, وارث علم الرسالہ ہے, لیث الغابہ ہے, حسن الحسین ہے, خلیفۃ الامین ہے, زرغام ہے, ابو الایتام ہے, وسیع ہے, ولی ہے, ہاشمی ہے, مکی ہے, مدنی ہے, ابتہی ہے, طالبی ہے, عروۃ الوثقی ہے, غیث الورا ہے, مصباح الدجا ہے, ابن عم المصطفیٰ ہے, ولی اللہ ہے, سر اللہ ہے, عین اللہ ہے, ید اللہ ہے, وجہ اللہ ہے, خازن علم اللہ ہے, حب علی رحمۃ اللہ ہے, اور بغض علی لعنت اللہ ہے. کیا کہنے آغا, نعرہ حیدری علی. بات بزرگ ہے, یہ وہ مقام ہے کہ جن کے فضائل کے باب میں مبالغہ کا لفظ ڈکشنری میں ہے نہیں. آج کل بات یہ ہونے لگی ہے کہ جو مولا کائنات کے فضائل پڑھنے لگے کہ یہ غالی ہو گیا. ارے علی کے فضائل پڑھنے والے کو غالی نہیں کہتے, نعوذ باللہ من ذلک. خدا کی ذات و صفات و افعال میں شریک قرار دینے والے کو اگر کوئی نعوذ باللہ کرتا ہے وہ غلو کر رہا ہے. اگر مولا علی کے فضائل پڑھنے والے کو غالی کہو گے تو پھر رسول اللہ کو کیا کہو گے؟ یہ کانسیپٹ کلیئر ہونے چاہیے. کہہ رہے تو بس مولا علی کے فضائل پڑھتے رہتے ہیں, تو رسول اللہ نے کیا کیا؟ پھر تبلیغ کا لفظ استعمال ہی مولا کائنات کی ولایت کے لیے ہوا قرآن میں, یا ایو رسول بلغ ما انزل الیک من رب. سبحان اللہ, علی ابن ابی طالب کی محبت کے ذریعے سے لے کر آؤ دین تک, وہ صحیح دین ہے. تو حضور نے فرمایا کہ کلما جانی جبرائیل, جب بھی جبرائیل آتے تھے, اس حدیث کا تعلق مولا علی سے بھی, امام حسین علیہ السلام سے بھی, جب بھی جبرائیل آتے تھے میرے پاس کچھ بھی لے کر, چاہے قرآن کی کوئی آیت لے کر آئے, چاہے نماز لے کر آئے, روزہ لے کر آئے, حج زکات خمس جہاد, کوئی پیغام لے کر آئے, جب بھی کل لما کا لفظ ہے, کل لما جانی جبرائیل, جب بھی جبرائیل میرے پاس آتے تھے, الا واوصانی بے ولایت علی و محبت الحسین, وہ اللہ کی جانب سے اس حکم کے ساتھ ساتھ علی کی ولایت کو بھی لے کر آتے تھے, حسین کی محبت کو بھی لے کر آتے تھے. ہر حکم میں میں نے کوئی ربوبیت تک پہنچا دے, نعوذ باللہ من ذلک. اہل بیت علیہ السلام کے لیے ایسی باتیں کرنے لگے, زمانے باتیں بھی نہیں کرنی چاہیے, مناسب نہیں ہے, یہ وہ غلو ہے, اس کا شیعہ سے تعلق نہیں ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں عبدیت میں رہتے ہوئے جو کچھ اہل بیت کے مناقب کے باب میں کہہ دیجئے وہ ناقص ہے. ہماری ساری زندگی کی خطابتوں کے باوجود ہر تعریف ان کے آستانے پر پہنچ کر ناقص ہے. استاد قمر جلالوی صاحب نے کہا کہ چند اوصاف علی ہم نے کیے ہوں گے بیان, چند اوصاف علی ہم نے کیے ہوں گے بیان, لوگ یہ سمجھے کہ بندے کو خدا کہتے ہیں. جنگل پہاڑ کرتے ہیں نادے علی علی, ہم سب کی مشکلوں کو حل کریں, مشکل کشا علی, نعرہ حیدری یا علی محمد سلوار. عجب سریست در خلقت کے اسخاف, چو برمی خاص آدم یا علی گفت. فرض بار گشار ہے کہ کیا راز ہے اس خلقت میں کہ جیسے ہی خاک سے آدم اٹھے تو انہوں نے یا علی کہا. جو نوح از موج طوفان ایمنی خاص, حضرت نوح علیہ السلام آپ طوفان سے بچنا چاہتے تھے, ایمن یعنی اپنے آپ کو بچانا چاہتے تھے, توسل جست و ہر دم یا علی گفت. انہوں نے توسل کیا, یا علی کہا. اسا اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں احادیث کا خلاصہ ہے, اسا در دست موسیٰ اجدہ شد, حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں اسا اجدہ بناتا نا, کلیم آنجا مسلم یا علی گفت, مسیحا دم از ان اور گردید عیسیٰ کہ در دامان مریم یا علی گفت, محمد در شب معراج برخاست بے قصد قرب اعظم یا علی. شب معراج میں حضور نے مولا کائنات کا ذکر کیا. یہ میں آپ کو لگ رہا ہے کہ خطابت سنا رہا ہوں یا فقط کوئی شاعری سنا رہا ہوں؟ بہار انوار کی جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 300 پہ جا کے روایت دیکھیے کہ حضور فرماتے ہیں کہ جب میں آسمانوں کی سیر پر پہنچا تو میں ما مرر تو بملائی من الملائکہ, میں کسی فرشتے کے پاس سے نہیں گزرا, الا سالونی عن علی ابن ابی طالب, مگر ہر فرشتے نے مجھ سے پہلے علی ابن ابی طالب کا سوال کیا. کیا لکھا ہے؟ یا اللہ. حضور کہتے حتی زنن, تو یہاں تک کہ مجھے گمان ہونے لگا, ان اسم علی یہ پھر سما اشر میں نسمی, کہ آسمانوں پر علی کا نام تو میرے نام سے زیادہ مشہور ہے. یہ روایت تو صاحب کو زیادہ لگ رہا ہے. حضور افضل کائنات ہے, لیکن حضور پسند فرماتے ہیں
कहता अली इब्न अबी तालिब का नाम ज्यादा लिया जाए, इसलिए वहां से नफाक दूर होता है। मोहम्मद का नाम लेने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत से नफाक में छुप गए, हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन थे, वो उन्होंने नफाक को एक्सपोज नहीं किया, लेकिन अली इब्न अबी तालिब के नाम से नफाक एक्सपोज होता है। और फिर हुजूर कहते हैं तो समा राबिया, ये शबे जुमा से भी इसका ताल्लुक है, लिहाजा सुन लीजिएगा, कि जब मैं चौथे आसमान पर पहुंचा, हुजूर कहते हैं नजर तो इला मलिकुल मौत, मैंने मलिकुल मौत को देखा, तो मलिकुल मौत ने कहा या रसूल अल्लाह मा खलक अल्लाह खलकन इल्ला उबदा रूहु बियदी, कि अल्लाह ने मुझे खलकी इसलिए किया है कि मैं अपने हाथों से अरवाह को कब्ज करूं, मा खला अंत वाली, मगर अल्लाह ने मुझे इजाजत नहीं दी कि मैं आपकी और अली इब्न अबी तालिब की रूह को कब्ज करूं, ये मेरी कहते हैं ना डोमेन से बाहर है। तो अल्लाह ताला मलिकुल मौत ने कहा कि अल्लाह ताला खुद आपकी अरवाह को कब्ज करेगा, मैं नहीं कर सकता। उसके बाद हुजूर ने कहा था मैंने जब तहत अर्श देखा तो मैंने देखा कि फायदा आना अली इब्न अबी तालिब, कि अली इब्न अबी तालिब तो वहां मुझे नजर आ रहे तहत अर्श मेराज पर। तो मैंने कहा कि ए अली सबकता नहीं कि आप मुझसे पहले यहां पर आ गए, तो जिब्राइल ने कहा हुजूर तो सब जानते हैं कि ये अली हैं या अली की शबी हैं, हुजूर सब जानते हैं, लेकिन सवाल किया था कि रिवायत हम तक पहुंचे, तो जिब्राइल जवाब देते हैं कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिब्राइल से पहले पूछा कि मन हाजा, ये कौन है कि जो बिल्कुल अली इब्न अबी तालिब की शबी है, तो जिब्राइल ने कहा कि या रसूल अल्लाह लैसा हाजा अलियन, ये अली नहीं है, लेकिन ना मलकों में मलाइकत रहमान, लेकिन ये अल्लाह के फरिश्तों में से एक फरिश्ता है, खलक अल्लाह मिन सूरत अलीजिन, अल्लाह ताला ने अली इब्न अबी तालिब की सूरत पर खल्क किया है, फनहनु क्यों खल्क किया है, फनहनुल मलाइका अल मुकर्रबून, हम मलाइका जो मुकर्रबीन हैं, कुल्लम अश्तकना इला वजह अली इब्न अबी तालिब, जब हम देखना चाहते हैं अली इब्न अबी तालिब के चेहरे को, चूंकि अली जमीन पर तशरीफ ले गए, ज़ुरना हाज़ल मलक, तो मैं हम उस शबीह है अली इब्न अबी तालिब की ज़ियारत करते हैं, ठीक है, ताकि हम मौला अली की ज़ियारत कर सके। पता चला शबीह असल मयसर ना हो तो शबीह की ज़ियारत करना यह सुन्नत है मलाइका मुकर्रबीन है, सुन्नत है मलाइका मुकर्रबीन का, असल मयसर ना हो शबीह की ज़ियारत करो, अल्लाह ताला ने एक शबीह खल्क की अली इब्न अबी तालिब की। और फिर रिवायत में है कि वो मलाइका हर शबे जुमा, शबे जुमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की भी ताकीद है और मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की भी ताकीद है, ज़ियारत वारसा तो तकरीबन सभी मोमिनीन पढ़ते हैं, लेकिन ज़ियारत अमीनुल्लाह भी पढ़ा करें मौला अली की नियत से, इसलिए कि हर शबे जुमा मलाइका मुकर्रबीन रिवायत में वो शबी है अली इब्न अबी तालिब की ज़ियारत करते हैं, अल्लाह की तस्बीह और तकदीस करते हैं, मोहम्मद और आले मोहम्मद पर दुरूद और सलाम भेजते हैं, और ये सारा सवाब हदिया कर देते हैं मुहिब्बान अली इब्न अबी तालिब की खिदमत में। हाँ अल्लाह भाई शबे जुमा की बरकतों को हासिल करने के लिए एक और मिलकर सलावात भेजते हैं मोहम्मद और आले मोहम्मद। तो ये अली मर्तबत मौला अली मुर्तजा का जिक्र है, यानी मैं कहता हूं उनके फजाइल की बुलंदी के लिए इतना ही काफी है कि समझाना पड़ता है बार बार कि अली खुदा नहीं है, आज बात पहुंच सके मेरी, गोया तौहीद मुकम्मल नहीं होगी जब तक यह ना कह दिया जाए कि अली खुदा नहीं है। एक इंसान की इससे बड़ी क्या और फजीलत होगी, मैं अली को खुदा भी नहीं मानता और खुदा से जुदा भी नहीं मानता, क्यों, मजहरे सिफात खुदावंदी अली इब्न अबी तालिब है, मैं अली को खुदा भी नहीं मानता और खुदा से जुदा भी नहीं मानता, मानता हूं अली को मैं ऐने खुदा, ये ऐन बड़ी लतीफ ताबीर किसी ने इस्तेमाल की, ऐन ये ऐनुल्लाह है अली, ये मुराद है, मानता हूं अली को मैं ऐने खुदा और कुछ मैं सिवा भी नहीं मानता, क्या सुभानअल्लाह, और कुछ मैं सिवा भी नहीं मानता, क्या नुसैरी नुसैरी की दीवानगी, क्या नुसैरी नुसैरी की दीवानगी कि खुदा का कहा भी नहीं मानता, अली खुद कह रहे हैं खुदा नहीं हूं और नऊज़ु बिल्लाह वो कह रहा है खुदा का कहा भी नहीं मानता, इस भले को मैंने कहा आखिर बुरा, हाँ बुरे को भला भी नहीं मानता, तो मौला कायनात की आमद के लिए अल्लाह सुब्हानहु तआला ने एक रूह जमीन पर घर तैयार किया था, हमने सन्नामे कलाम की आयत पढ़ी थी, बात तो मुझे यहां से शुरू करनी थी लेकिन तकरीबन 20-25 मिनट हमने शरफ हासिल किया कि मौला कायनात का भी जिक्र कर सके, मैं आ रहा हूं इस आयत के जरिए से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक, इन अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास अल्लज़ी बिबक्कत मुबारक वहुदा लिलआलमीन, अल्लाह सुब्हानहु तआला ने रूह जमीन पर एक घर बनाया है मक्का में, मुबारकन जो मुबारक है, हुदा लिलआलमीन आलमीन के लिए हिदायत है, रुक जाइएगा यहीं पर थोड़ा और रुक जाइएगा, काबा हिदायत है आलमीन के लिए, इसकी कई तफासीर उनमें से एक ये भी है, काबा किसी के पास चलकर आया,
कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, काबा हिदायत है ना आलमीन के लिए। तो काबा किसी के पास चलकर आया कि फलां गुनाह ना करो, तो काबा किसी के पास चलकर आया कि ये अकीदा ऐसा है वैसा दुरुस्त है वैसा दुरुस्त नहीं। काबा वो एक मोहतरम मुतवर्रिक घर है जो अल्लाह से मंसूब है, तो काबा हिदायत कैसे कर रहा है आलमीन को? कई तफासीर है इसकी, उसमें एक ये भी है। देखें कभी आप लफ्ज कहते हैं जर्फ का, मुराद आपकी मजरूफ होती है। गौर कीजिएगा, आपने हमसे कहा कि मान साहब ये कितने ग्लास लीजिएगा पानी, मतलब हमने कहा दो ग्लास दे दीजिए, ग्लास देना है या पानी देना है? हमने कहा भाई एक कप पी लिया, हमने एक कप पी, कप पिया या चाय पी, होता है बाज़ ऐसा। तो आप कहते हैं जर्फ, मुराद आपकी मजरूफ है। आज तक हमारे साथ चाय पीजिएगा, हमने कहा हम दो कप पी लिए, दो कप पी लिए, कप पिए चाय पी आपने, आप कह रहे हैं जर्फ, उसके अंदर मुराद मजरूफ है। अल्लाह कह रहे काबा हिदायत है आलमीन के लिए, तलाश कीजिएगा उस जर्फ के अंदर आया कौन है, मजरूफ कौन है उसका, कौन उस जर्फ में आए जिसकी वजह से आलमीन को हिदायत मिलती है। अल्लाह रे मेजबानी हैदर की आरजू, अल्लाह रे मेजबानी हैदर की आरजू, बनवा लिया खुदा ने भी एक घर जमीन पर। जनाब मरहूम नसीर तुराबी साहब ने कहा था कि जिसकी यकताइयों का नाम अहद, भाई ना उसकी कोई औलाद है ना वो किसी की औलाद है, तो जिसकी यकताइयों का नाम अहद, बेनियाजी की हद निशान समद, उसके घर में विलादत दिलबंद, वाह रे लम यलिद वलम यूलद। इमाम नसाई ने इस हदीस को लिखा है रसूल अल्लाह से, इमाम नसाई कहते हैं मंजिलत अली मिन्नी, रसूल अल्लाह कहते हैं अली की मंजिलत मुझसे वैसी है, का मंजिलत ही मेरे रब्बी, जैसे मेरी मंजिलत रब्बुल आलमीन से। तो सुल्तान उल औलिया नफ्स हबीबे किब्रिया, मुश्किल कुशाओं के मुश्किल कुशा, कायदुल गुर्रिल मुअज्जलीन, अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जौफे काबा में आमद, अल्लाह ने काबे में बुलाया। तो काबा हिदायत आलमीन के लिए, काबा उसे हिदायत देगा कि जो फकत जर्फ को ना मान रहा हो, मजरूफ का भी कलमा पढ़ो, तब काबा हिदायत है। अली के साथ काबा हिदायत है। अब ये काबे का शरफ है, इन आयात का इमाम मजलूम से, उनकी अजमतों से ताल्लुक कैसे बनता है, खुद ब खुद एक ताल्लुक तो वैसे ही बन गया कि मौला कायनात, एक रिवायत सुनाऊंगा कभी आपको अगर मौका बन पाया तो, बातें बहुत सी हैं सिलसिले में जो करनी है, आयात बहुत सारी हैं जो मैं कुछ करता चारों के पेश करूं, लेकिन वक्त बच सका तो पेश करूंगा इंशाल्लाह, के मुकालमा है इमाम हुसैन का मौला कायनात से, इमाम हुसैन सलाम का बचपन का आलम है। तो उस वक्त मौला अली ने पूछा था कि ये सारी फजीलत है जो आपने मौला अली की सुनी, तो मौला अली ने पूछा था कि ए हुसैन ये बताइएगा कि आप अफजल हैं या मैं अफजल हूं, या अब ये आइमा के दरमियान ही मुकालमा हो सकता है, हम जैसे हो कि तो कोई सोच भी नहीं सकते कि हम ऐसी बात करें, लेकिन आइमा अलैहिस्सलाम के दरमियान ऐसा मुकालमा बड़ी लताफत के साथ मौजूद है। तो उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए बाबा अना अफजल मिनका, आप जो है माजरत, अंत अफजल मिन्नी, आप मुझसे अफजल हैं, आप मुझसे अशरफ हैं, वाना अफखरु मिनका, लेकिन मैं नस्बतों के एतबार से, नसब के एतबार से आपसे ज्यादा बाफखर हूं। क्या मतलब है इसका? तो मौलाए कायनात ने जब अपने फजाइल को पढ़ा कि ए हुसैन मेरे ये फजाइल हैं, और आपने अभी कुछ समाज भी फरमाए, उसके बाद इमाम हुसैन ने कहा था कि हाते जद्दक का जद्दी, ए बाबा आपके सारे फजाइल अपने मकाम पर, लेकिन वैसे मेरा नाना तो लाइए कि जैसे, वैसे कोई नाना तो लाइए जैसे मेरा नाना है, हाते अबा का अभी मेरे बाबा जैसे मेरे बाबा अल्लाह ने मुझे अता किया अली इब्न अबी तालिब। इमाम हुसैन ने कहा कि मेरी पहली फजीलत यह है कि मैं अली इब्न अबी तालिब का बेटा हूं। क्या कहने, नारे हैदरी मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। तो ये सूरह आले इमरान की आयत है कि अल्लाह ने काबे को मकाम और शरफ अता किया है कि हिदायत आलमीन के लिए। लेकिन अब याद रखिए, कामिल ज़ियारात में हदीस मौजूद है कि अल्लाह सुभान व तआला ने करबला की सरजमीन को मक्का मुकर्रमा से 24,000 साल पहले खल्क किया। आ जाइए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस तक हम पहुंचे इंशाल्लाह, मौला अली के जरिए इमाम हुसैन तक पहुंचे। अरे मौलाना फिर ये तो गुलू हो गया कि करबला की जमीन को काबे से 24,000 साल पहले खल्क किया, ये कैसे मुमकिन? जरा हम समझे नहीं, क्या अल्लाह के भी हाथ बांध के रखेंगे कि हमारी मर्जी से अल्लाह किसको पहले खल्क करे किसको बाद में खल्क करे? रसूल अल्लाह की मस्जिद में, मस्जिद नबी में
एक नमाज का सवाब कितना है? 10,000 नमाजों के बराबर। मस्जिदुल हराम में कितना है एक नमाज का सवाब? 1,00,000 नमाज के बराबर। हुजूर की मस्जिद में 10,000 नमाज के बराबर, मस्जिदुल हराम में 1,00,000 नमाज के बराबर। जाके रिवायात को, सही रिवायत को देख लीजिएगा, हत्ता ये कि फुकहा ने इसे अपनी किताबों में लिखा हुआ है, हरम अमीरुल मोमिनीन में नमाज पढ़ने का सवाब है 2,00,000 रकात के बराबर। तो क्या नऊज़ु बिल्लाह अली को खुदा से बढ़ा दिया गया या रसूलुल्लाह से बढ़ा दिया? ना, हम समझ नहीं पा रहे गुलू और तफसीर के मामले को, हम समझ नहीं पा रहे। हम ये कह रहे हैं कि जो फजीलत अल्लाह ने मस्जिदुल हराम की रखी है, अली के हरम की उससे कम ही रखेगा वो। क्यों? अल्लाह के हाथ बंधे हुए क्या? अल्लाह ही ने अली के हरम को अपने हरम के लिए यानी खाने काबा के लिए कहा कि तुम 1,00,000 नमाजों के बराबर हो, अली के हरम के लिए कहा 2,00,000 नमाजों के बराबर। अल्लाह अगर ये मुतय्यन कर दे तो किसी को क्या तकलीफ है? अल्लाह ने कहा ये इंतजाम है। क्यों? इसलिए कि खुदा मुताल जानता है कि जो अली के दर पर पहुंचेगा वो खुद ब खुद हिदायत से मुत्तसिल रहेगा। ये तो यहूदियों की बात हो गई, सूरह माईदा की आयतें आयत नंबर 64 के यहूदी कहते हैं अल्लाह के हाथ बंधे हुए, यदुल्लाह मगलूला, अल्लाह के हाथ बंधे हुए, वो ये काम नहीं कर सकता। अरे क्यों नहीं कर सकता? अल्लाह अगर अली के हरम के लिए 2,00,000 नमाजों का सवाब रखना चाहे तो क्यों नहीं रख सकता? अल्लाह ने रखा है, कोई किसी फकीर ने थोड़ी अपनी अपने पास से बनाया, हमने थोड़ी बनाया। अल्लाह ने ये कहा कि मेरी मस्जिद में नमाज पढ़ो 1,00,000 नमाज के बराबर, रसूल अल्लाह की मस्जिद में 10,000 नमाजों के बराबर, अली की मस्जिद में पढ़ो 2,00,000 नमाजों के बराबर। अल्लाह ने रखा, रख दिया अल्लाह ने। अब आप किसी को अच्छा लगे बुरा लगे, हाँ ये तरतीब भी अपने मकाम पर बिल्कुल दुरुस्त है कि अली से कायनात में दो बड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इस अकीदे को पूरा सुन के जाइएगा, अली से अली का कायनात में तीसरा नंबर है। घबरा नहीं गए होंगे इंशाल्लाह सुनने वाले कि तीसरा नंबर का क्या मतलब हो गया। सबसे पहले है खुदा, फिर है मुस्तफा, फिर है मुर्तजा। अली से कायनात में दो बड़े हैं, लेकिन लुत्फ की बात यह कि उन दोनों बड़ों ने यह कहा है कि जन्नत में वो जाएगा जिसके दिल में यह छोटा होगा। गुलू व कसर की बहसे फजूल से निकलो, मारिफत का जरा सिलसिला बुलंद करो। गुलू व कसर की बहसे फजूल से निकलो, मारिफत का जरा सिलसिला बुलंद करो। खुदा को चश्मे तायुन से देखने वालों के, भाई खुदा भी फिक्स है, वो ये काम कर सकता है, ये नहीं कर सकता। खुदा को चश्मे तायुन से देखने वालों, अली का कद ना घटाओ, खुदा बुलंद करो। इसी तरह से ये भी बात है कि मक्का मुकर्रमा की सरजमीन को अल्लाह ने एक मकाम अता किया, लेकिन करबला की जमीन को अल्लाह ही मकाम अता करना चाहे तो क्या अल्लाह के हाथ बंधे हुए क्या? मगलूला, ये तो यहूदी कहते थे कि अल्लाह ये काम नहीं कर सकता। अल्लाह कर सकता है, जिस सरजमीन को जब जैसे चाहे फजीलत अता करते। इस खातिर है कि इमाम सादिक आले मोहम्मद जाफर सादिक अलैहि सलातो सलाम से रिवायत है, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, कि जब इन अर्द मक्का कालत, मैं आ गया करबला मौला तक, अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहि सलाम तक, इन अर्द मक्का कालत मम मिसली, जब मक्का की सरजमीन ने कहा मम मिसली, कौन है मुझ जैसा। ये मन मिसली का लफ्ज आप जानते हैं, फितरस ने भी कहा था, वही लफ्ज है। बस वहां पर एक फख्र आ गया दिल में, अल्लाह ताला ने बालों पर ले लिए, और फिर जब हुसैन आए थे तो हुसैन के सदके में जब झूले से मस हुआ तो बालों पर वापस आए, क्या जानते हैं ना। फिर भी लिखा हुआ रिवायत में कि मम मिसली कहता हुआ वो उड़ा था, जब बालों पर आ गए तो अल्लामा दीशान हैदर जवादी साहब आलल्लाहु मकामहु अपनी किताब में लिखते हैं कि मैं फितरस से पूछूं कि क्या तुझे खबर नहीं है कि मम मिसली ही कहने पर तो तुझे इस फख्र की वजह से अल्लाह ने तरके औला जो तूने किया सजा दी थी, कि अल्लाह को ये पसंद नहीं आया कि इस तरह से अपने इजहार किया जाए गुरूर का। तो अब दोबारा जब बालों पर मिले फिर मम मिसली कहता उड़ता गया, तो वो लिखते हैं कि शायद फितरस का जवाब यही हो कि पहले जो मैं मम मिसली कह रहा था कौन है मुझ जैसा, मेरे पास दलील नहीं थी। अब दलील अना अतीकुल हुसैन, मम मिसली कौन है मुझ जैसा, मैं हुसैन का आजाद करता हूं। तो सरजमीन मक्का ने कहा मम मिसली कौन है मुझ जैसी सरजमीन, और कद जोइना बैतुल्लाह अला ज़हरी, कि अल्लाह ने अपना घर मेरी मेरे ऊपर रखा है। या अतीन नास मिन कुल्ले फज्जिन अमीक, वही आयत हमने पढ़ी सूरह आले इमरान की, कि हर तरफ से लोग आते हैं मेरी ज़ियारत करने के लिए। वह जोइल तो हरम अल्लाह, अल्लाह ने मुझे अपना हरम करार दिया, कौन है मुझ जैसा। इमाम जाफर सादिक सलाम से रिवायत है, और अल्लाह ने मेरे मकाम को मकाम अमन करार दिया है। तो फाहल्ला इलैहि, अल्लाह सुभान व तआला ने वही की अनकुफी व किर, इसका तर्जुमा तो मैं पूरा कैसे करूं, अल्लाह तो कह सकता है किसी भी सरजमीन से, अल्लाह ने कहा कुफी व किर, खामोश हो जाओ,
बात ना करो आगे, रुक जाओ। बाबा इज्जती, मेरे इज्जत की कसम, ये वही हदीस के सामने, वह इज्जती व जलाली, रेड करते रहिएगा। बाबा इज्जती, मुझे मेरे इज्जत की कसम, मा फजल मा फजलत बिही फीमा औतियत बे करबला इल्ला बे मंजिलत इबरत गोरे गोमे सत फिल बहर, जो कुछ फजीलत ऐ सरजमीन मक्का मैंने तुम्हें अता की है वो करबला की फजीलत के मुकाबले में वैसी ही है कि जैसे एक समंदर हो उसमें एक सुई की नोक को डाल दिया जाए, जितना नोक में पानी आ जाए वो तुम्हारी फजीलत है, जितना समंदर में रह जाए वो करबला की फजीलत है। शबे जुमा आका अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मतों पर अपने दिलों को लेके जाइए करबला, मौलामा से हिदायत नसीब इंशाल्लाह, गुनाहों से बचना नसीब हो हमें, हमारी मस्कुरात को हिजाब की सही तौफीक इंशाल्लाह नसीब हो, हमारी जबान से हम गुनाहों को महफूज रखें, निगाहों को महफूज रखें इंशाअल्लाह, इन तमाम नीयतों के साथ रिस्क हलाल हासिल हो, मिल के बाबा से बुलंद सलावात भेजते हैं मोहम्मद और आले मोहम्मद। बात बात हो रही, फिर आगे लाने का वला उला तुरबत करबला, अगर करबला की तुरबत ना होती ना सरजमीन मक्का से अल्लाह कह रहे माफ दिल थी तो ऐ सरजमीन मक्का तुम्हारी कोई फजीलत रहती ही नहीं अगर तुरबत करबला ना हो। वलौला मन तज़म्मनत अर्ज़ो करबला, और अगर वो हस्ती ना होती कि जिसके ज़िम्मे में करबला मौला, यानी करबला मौला में जिनकी कब्र मुतहर है हुसैन इब्ने अली, अगर वो हस्ती ना हो तो मा खलक तो की, तो ऐ मक्का की सरजमीन मैं तुझे खल्क ही ना करता। हुसैन ना हो तो मक्का की सरजमीन खल्क ही ना हो। या अल्लाह इन्ना वला बैतन वज़ा अलिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारक हुदा लिलआलमीन। उम्मीद है कि आप मेरे साथ साथ सफर कर रहे होंगे, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 96 आज पढ़ी कि जो सबसे पहला घर रूए जमीन पर बनाया गया वो मक्का की सरजमीन पर है, हुदा लिलनास आलमीन के लिए हिदायत है। अल्लाह सुभान व तआला ने सरजमीन मक्का से कहा कि अगर वो हस्ती ना हो जो करबला में मदफून है तो मां खलक तो की, ऐ सरजमीन मक्का मैं तुम्हें खल्क ही ना करूं। और फकत ऐसा जमीन मक्का तुझे खल्क ना करता, बल्कि वो घर जो मैंने बनाया है ना बैतुल्ला उसे भी खल्क ना करता अगर हुसैन ना होते तो। या अल्लाह फकीर रे वस्तकर रे وكوني ذنبا متواضعا ذليلا مهينا غير مستنكف, तो बस सर झुकाकर आजजी इनके सारी तवाज़ो के साथ रहना करबला के सामने, ये अल्लाह ने हुक्म दिया। غير مستنكف ولا مستكبر, खबरदार तकब्बुर ना आने पाए, यानी अल्लाह ताला हर जमीन से कह रहे हैं खबरदार करबला के मुकाबले में कोई तकब्बुर ना आने पाए और करबला से इनकार ना होने पाए। अला अर्ज करबला, अगर ऐसा हो गया, अल्लाह सुभान व तआला ने कहा या अल्लाह फहवाई तिफी नार जहन्नम, जो करबला के मुकाबले में मुतकब्बिर होगा मैं उसे जहन्नम के हवाले कर दूंगा, कोई इसमें तकल्लुफ नहीं है। तो इस वजाहत के साथ जो वजाहत जरूरी नहीं रहती, बस औकात जो गैर होते हैं वो आकर फिर जो अपने माशाल्लाह मोमिन है वो समझते हैं इन बातों को, लेकिन हम चूंकि क्लिप्स वगैरह बनते हैं और आगे चलते हैं तो मैंने कहा गुजारिश कर दूं कि जिस पर कोई वाजिब हज है लिल्लाहि अलैना सहजुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, उस पर फर्ज है कि वो वाजिब हज के लिए जाए करबला, अगर वो 100 मरतबा भी चला जाए तब भी अगर वाजिब हज उसके ऊपर है तो वाजिब हज रहेगा, वाजिब उसको हज को जिम्मेदारी को अदा कर। बल्कि हदीस में आया है हुजूर ने कहा कि अगर कोई वाजिब हज को आमदन अंजाम ना दे, यहूदी मर जाए नसरानी मर जाए फर्क नहीं पड़ता, तो इसे इस तरह से मिक्स ना कीजिए। हाँ हज वाजिब के बाद जो बाफजीलत तरीन मकाम और ज्यारत है, और अगर किसी पर हज वाजिब नहीं हुआ तो उसके लिए तो वैसे ही फिर करबला मोहल्ला की सरजमीन कि वो वहां पर पहुंचे। इमाम से रिवायत है कि 19 मरतबा साहबी कहते हैं मैंने हज किया, मौला कहते हैं कि 19 मरतबा मौला से वो कहते हैं मैंने हज कर लिया, मौला इमाम ने कहा जरा 20वीं मरतबा भी करके आओ ताकि एक ज़ियारत हुसैन के बराबर तो हो जाए। एक ज़ियारत अस्सलाम वालेकुम आप अब्दुल्ला कहने के बराबर, अरे मौलाना ये कैसे मुमकिन है? वही बात यदुल्लाह मगरूर, क्या यहूदियों की तरह ही कहेंगे अल्लाह के हाथ बंधे में? जिस अल्लाह ने हज का सवाब रखा है उसी अल्लाह ने 20 हज और कभी 100 हज और कभी 1000 हज और कभी 10,000 हज का सवाब रखा है ज़ियारत हुसैन पर, रोक लीजिए अल्लाह को आप। और ये जो रिवायत है ना कि मक्का और करबला का मुकालमा जो मैंने आपके सामने कामिल ज़ियारात में भी और मुख्तलिफ और रिवायात में भी मौजूद है कि ये इस हवाले से फारसी जबान में मसनवियां लिखी गई बाकायदा, यानी हाज गुलाम रजा ज़ादे उन्होंने पूरी एक मसनवी लिखी इस पर, जनाब बाकर अमानत खानी हिंदुस्तान के एक शायर हैं,
उन्होंने करबला और मक्का का मुकालमा लिखा, बड़ा खूबसूरत। कहा मक्के ने के जमजम का है पानी मेरे पास, अब मुफाखरा है। कहा मक्के ने के जमजम का है पानी मेरे पास, बुझती है जिससे हुज्जाज के अरमान की प्यास। सही। करबला बोली के मुझ में तो है बहरे एहसास, बहते दरिया ही पे दरियाए वफा है अब्बास। करबला मौला के पास अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम जैसी हस्ती, बोला मक्का के यहां आबे सफा पीते हैं, तो जमजम का पानी है आबे सफा। बोला मक्का के यहां आबे सफा पीते हैं, बोली ये जाएरे शेह आबे वफा पीते हैं। पीते हैं क्या कहने, सुभान अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। कहा मक्के ने के हज के हैं मनासिक अजहर, हज के मनासिक बहुत वाज़ह है ना भाई, आपने एहराम पहनना है, तवाफ करना है, तवाफ की नमाज पढ़नी है, सही करनी है, तवाफ उन्निसा करना है, तवाफ निसा की नमाज, ये हज के मनासिक तकसीर करनी है दरमियान, ये हज के मनासिक बड़े वाज़ह हैं। कहा मक्के ने कि हज के हैं मनासिक अजहर, करबला बोली मनासिक है मेरे दीदाए तर। करबला के क्या मनासिक, क्या आंसू बहाए, इमाम हुसैन के नाम पर आंसू बहाए, ये करबला के मनासिक है अजीज। करबला बोली मनासिक है मेरे दीदाए तर। कहा मक्के ने कि हर समत से हाजी आकर कंकरी मारते जाते हैं यहां शैतान पर। हज में यही होता है ना, हज नाम ही है, तीन शैतानों को पत्थर मारिए, हजरे अस्वद को बोसा दीजिए, ये नाम है हज। तो कंकरी मारते जाते हैं यहां शैतान पर। अब करबला के पास ऐसा क्या है, वहां तो शैतान को कंकर मारते हैं, करबला में भी कोई ऐसी जगह है। सुभान अल्लाह। करबला ने क्या कहा, करबला बोली नहीं कोई बहकता मुझ में, या अल्लाह। करबला बोली नहीं कोई बहकता मुझ में, कोई शैतान कदम रख नहीं सकता मुझ में। मिलकर सलावात भेजते नाम है हुसैन इब्ने अली अलैहि सलातु वस्सलाम। बस अजीजों, कहा मक्के ने कि जमीन का मेरी रुतबा आला, करबला बोली मट्टी है मेरी खाके शिफा। कहा मक्के ने कि काबा मेरा शक होके हंसा, अली ने अभी तालिब इस्लाम के लिए काबा शक हुआ था। कहा मक्के ने कि काबा मेरा शक होके हंसा, करबला के पास कौन सी मुस्कुराहट है, करबला ने कहा अजगर है तबस्सुम मेरा। हाय हाय। करबला ने कहा अजगर है तबस्सुम मेरा, बोला मक्का के नमाजों की अदा मुझसे, जब तक आप खाने काबा की तरफ रुक करके नमाज ना पढ़े, नमाज होती नहीं, बोला मक्का के नमाजों की अदा मुझसे है। करबला बोल उठी तेरी बका मुझसे। क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तेरा वजूद मेरी वजह से। बस अजीजों, बात तो बहुत है लेकिन मैं बात मुख्तसर करते हुए, बोला मक्का के यहां एक है सब शाह फकीर, क्योंकि एहराम का लिबास होता है तो कोई फर्क नहीं है कि कौन डॉक्टर है, कौन आलिम है, कौन इंजीनियर है, कौन वकील है, सब एक तरह के होते हैं। अलबत्ता ये भी अब मक्का में जो है बड़ा ही क्लास का डिफरेंस हाजियों के दरमियान भी, और ये सब वो सब अपने मकाम पर बातें होने लगी हैं। अब अब्दुल्लाम के लिए जो चलते हैं नजफ एशरफ से करबला मौल्ला, वहां पर ब्रांडेड सूट्स में भी आपको लोग मिल जाएंगे शूज पहने हुए, वहां पर फटे पुराने चप्पल पहनते हुए लोग आपको चलते हुए मिलेंगे, आपको पाबर है ना लोग भी चलते हुए मिलेंगे। कोई फर्क नहीं है न्याज के लिए कि कौन कहां पर किस तरह से न्याज खाएगा, कौन किस खेमे में रुकेगा, क्या नहीं, कुछ भी नहीं। बोला मक्का के यहाँ एक है सब शाह फकीर, रंग के फर्क की रखता ही नहीं मैं तस्वीर। करबला बोली मुझ में भी है ऐसी ही नजीर। करबला बोली उसमें मेरे पास भी मिसाल है, मैं भी रखती हूँ मुसावात अमल की तफसीर। मुसावात अमल की मिसाल अब अब्दुल्लाह हुसैन के अमल से दी गई। मुसावात अमल क्या है, का रंग में फरजंद शहे बद्र हुनैन आते हैं, रंग में फरजंद शहे बद्र हुनैन आते हैं, और जान की लाश उठाने को हुसैन आते हैं। या अल्लाह, यह है मुसावात अमल। सैयद शहदा सैयद शबाब नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल, पहुंचे एक गुलाम हबशी की लाश खुद उठाने के। यह है हुसैन। आज मुझे असहाब अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र करना है अजीजों। जॉन जो कि हजरत अबूजर के एक जमाने में गुलाम रहे और उसके बाद आइमा अलैहिस्सलाम ही की पनाह में रहे और फिर इमाम हसन इमाम हुसैन के साथ रहे, इमाम हुसैन ने जॉन से क्या कहा था, कह जॉन हमने बैत को उठा लिया, जाओ हम मुश्किल वक्त के लिए गुलामों को नहीं रखा करते, जाना चाहते हो चले जाओ। कमौला सर झुकाकर
बिला तशबी अर्ज कर रहा हूं कि गोया जॉन ने कहा हो कि मौला मेरा रंग स्याह है, मेरे पसीने से बू आती है, शायद मेरा नजिस खून इस काबिल ही नहीं कि आपके पाक खून के साथ मिल सके। जॉन नहीं, हम तो फकत जमाने को दिखलाना चाहते थे कि कोई हुसैन के साथ बिलजबर नहीं है, इख्तियार के साथ है, जाओ हमने तुम्हें रुख्सत दी, इजाजत दी। जॉन चले बेपनाह जंग की, जब जमीन करबला पर गिरे का मौला मेरा आखिरी सलाम, हुसैन खुद पहुंचे, वो हुसैन जो अली अकबर के लाशे पर पहुंचे थे वही हुसैन खुद पहुंचे। सुभान अल्लाह, आका अब्दुल्लाह, हमारी हजारों जाने आप पर कुर्बान हो जाए मौला, शब जुमा अपने आप को मुत्तसिल करते जाए हुसैन इब्न अली के साथ। एक मरतबा हुसैन ने जॉन का सर अपनी गोद में लिया, जैसे गोद में सर लिया तो जॉन ने सर जमीन पर रखा, हुसैन ने फिर सर गोद में लिया, जॉन ने फिर सर जमीन पर रखा। कहा ए जॉन, मैं तेरा सर जमीन पर रखना गोद में रखना चाहता हूँ, तुम जमीन पर क्यों रखते हो? कहा मौला ये फर्जंद ने तेरा की आगोश। मौला मुझे हया आती है, मौला मुझे हया आती है कि मेरा सर आपकी गोद में रहे मौला। एक मरतबा हुसैन ने वो काम किया जो अपने शहजादे अली अकबर की लाशें पर किया था, हुसैन झुके और झुके और इतना झुके कि हुसैन ने वज़ा खद्दहु अला खद्दे, हुसैन ने हुसैन ने अपना रुखसार जो उनके रुखसार पर रखा और दुआ दी कि अल्लाहुम्मा बय्यिज वजहु व तय्यिब रीहहु, परवरदिगार जो उनके चेहरे पर नूर अता फरमा दे, इसके चेहरे को नूरानी करते हुए इसकी बू को खुशबू में तब्दील कर दे। बस एक मरतबा जॉन ने सदा दी, ए हबीब ए मुस्लिम, आज मैं तुमसे ज्यादा अफजल हो गया, फरदे सारा का रुखसार मेरे रुखसार पर आ गया। इसीलिए रिवायत बयान की जाती है कि जब अहले हरम गुजर रहे थे मक्तल से, किसी के लाशे से वैसी खुशबू नहीं थी कि जो खास जॉन के लाशे से आ रही थी, इसलिए इमाम हुसैन ने दुआ दे दी थी जॉन को। मेरे साथ साथ पढ़ते जाइएगा, जॉन पर सलाम, और पर सलाम, आप शबीब शाकरी पर सलाम, वहमे गंजी पर सलाम, अस्सलाम वालेकुम या अंसारा दीनिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अंसारा रसूलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अंसारा अमीरुल मोमिनीन, मिलकर कहना अस्सलाम वालेकुम या अंसारा फातिमा ज़हरा। ए बीबी फातिमा ज़हरा के मददगारो, तुम पर हमारा सलाम हो। ए दीन खुदा के मददगारों आप पर सलाम, ए रसूल अल्लाह के मददगारों आप पर सलाम, अमीरुल मोमिनीन के मददगार बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के मददगार, ए अंसार हसन ए अंसार हुसैन आप पर हमारा सलाम हो। सुभान अल्लाह, कि क्या क्या मिसालें पेश करूं, वहाबे कल्बी की मिसाल में आऊंगा हजरत हुर अलैहि सलाम की खिदमत तक, और कल भी इंशाल्लाह फिर मजीद हजरत हुर का जिक्र करेंगे, और इंशाल्लाह हबीब इब्ने मज़ाहिर अलैहि सलाम का भी जिक्र, और असहाबे बावफा का जिक्र कुछ आज हो रहा है, कुछ कल भी होगा इंशाल्लाह। वहाबे कल्बी जो ईसाई थे, चंद दिनों कबल कलमा इस्लाम पढ़ा, हुसैन पर अपनी जान कुर्बान कर दी। सुभान, क्या नसीब पाया है जिनकी माँ का नाम कमर है। इमाम हुसैन अलैहि सलाम सबर में थे, एक मकाम पर देखा कि एक बूढ़ी खातून है, वहां तशरीफ लाए और उस बूढ़ी खातून से पूछा कि क्या सबब है कि आप यहाँ पर हैं? कहा बस हम एक काफिले में हैं और मेरा बेटा पानी लेने के लिए गया है और यहाँ पानी मयसर नहीं है, कहीं दूर से पानी लेने के लिए गया है। गोया इमाम हुसैन ने कहा जब बेटा वापस आए तो उससे कहना है कि प्यासे ने याद किया है।
एक प्यासे ने याद किया है, हो सके तो मदद को पहुंचे हमारी, या अल्लाह हरे मजलूमियत अब अब्दुल्लाह हुसैन अलैहि सलाम। इमाम ने अपने कदमों से एक ठोकर मारी, वहां पर एक चश्मा जारी हुआ, सुभान अल्लाह। कहा अपने बेटे से कहना इस चश्मे से इमाम को मौजजा भी दिखलाना था ताकि हुज्जत तमाम हो सके। बेटा वापस आया, माँ जो थी ना वो चूंकि बुजुर्ग थी, बज़ाहिर बाज़ उलमा कहते हैं कि जानती थी, जब इमाम हुसैन ने अपना तारुफ करवाया का बेटे से कहना कि मुसलमानों का एक रसूल है आखिरी, उसका नवासा हूं मैं, हुसैन इब्ने अली, मेरी मदद को पहुंचे। तो माँ जानती थी कि ये वही हुसैन है कि जो रसूल अल्लाह की गोद में मुबाहिदा में आया था, ईसाइयों ने मुबाहिदा हुआ था ना, बस बाप की माँ कबर ने देखा, अरे ये तो वही आका हुसैन है जिसे कायनात का रसूल अपनी गोद में लेकर मुबाहिदा के मैदान में आया था। आज हुसैन इतना मजलूम हो गया कि हमसे आकर नुसरत के लिए कहे, जैसे ही बेटा वापस आया उन्होंने अपने कारवान को छोड़ा कि हम जा रहे हैं आका अब्दुल्लाह हुसैन की खिदमत में पहुंचे। माँ का नाम कमर, बेटे का नाम वहब, बीवी का नाम हानिया, तीनों पहुंचे इमाम हुसैन की खिदमत में। काफिले से मुलहक हो गए। जब शबे आशूर आई ना तो जो हानिया थी वहाब की जौजा, वो आई वहाब के साथ इमाम हुसैन की खिदमत में, और आकर वहाब ने कहा कि मौला मेरी जौजा आपसे कुछ बात कहना चाहती हैं। हानिया ने ये कहा कि ए मौला हुसैन, हम आप पर ईमान लेकर आए हैं, मेरा शौहर कल कुर्बान हो जाएगा, लेकिन चूंकि हम नए नए मुसलमान हुए हमें तो कोई जानता नहीं है, ये फौज बेहया है, मेरे शौहर की शहादत के बाद हो सकता है ये हमला कर दे खैमों पर, मेरी चादर छीन लें, मेरी इफ्फत इज्जत महफूज ना रहे, आप इतना मुझे इजाजत दें कि वहाब की शहादत के बाद मैं बीबी जैनब के खेमे में चली जाऊं, इसलिए कि जैनब तो नवासी रसूल है। अजीजो अगर समझ सके तो या हुसैन कह के रोना, तो करबला करबला पहुंचा देना अपने आपको। एक मरतबा वहां ने कहा कि चूंकि बीबी जैनब नवासी रसूल है, वो आपकी खार है, किसी की जरूरत ना होगी कि बीबी के सर से चादर छीन ले, लिहाजा मैं या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन क्या मुझे इजाजत है चली जाऊं वहां के बाद बीबी जैनब के खेमे में। गोया इमाम हुसैन ने कुछ कहा नहीं, लेकिन आंखों से आंसू जारी हुए, ख्याल किया होगा वहां कल आप जौजा का पर्दा क्या हुसैन की खार का पर्दा भी छिन जाएगा। अब्बास की बहनों में कुलसुम, अलिया फातिमा की बेटियां बेमखमल चादर, करबला के खयामात में होगी। वहबे कल्बी जब गए अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहि सलाम से इजाजत लेकर आशूर के दिन बेपनाह जंग की, तो वहब की माँ दादे शुजात देख रही थी, देखती जाती थी अपने फर्जंद को खैमे के बाहर से। एक मरतबा वहब शहीद हुए तो इन जालिमों ने देखा कि माँ देख रही है, खुदा किसी माँ को यह मंजर ना दिखाए, माँ के सामने वहब का सर इन जालिमों ने काटना शुरू किया। वहब का सर कट गया, हाय हाय हाय। और वहब के सर को काट कर इन्होंने फेंक दिया माँ के पास। माँ एक वहब की माँ आगे बढ़ी, बहुत प्यार से अपने फर्जंद के सर को गोद में लिया, शायद खून साफ किया हो, वहब के चेहरे पर खून होगा, वह खून साफ करके कहा है वहब मैंने तुझे अपना तीर दिया था, तूने आज अपना खून देकर मुझे फातिमा जहरा के सामने सुरखरू कर दिया। वहब का चेहरा चूमा, अब इस सर को सरजमीन करबला पर छोड़ दिया तुम्हारे, कब्ज है वहब मैंने तुझे हुसैन के लिए कुर्बान कर दिया, मेरा सर लेकर वापस नहीं जाऊंगी। अब मैं सर लेकर वापस नहीं जाऊंगी, या अल्लाह या अल्लाह। अज़ीज़ों या साहबे बावफा इमाम हुसैन थे, और एक सहाबी उनमें से वो है कि जो सुबह आशूर मिला है आका अब्दुल्लाह हुसैन से, कि अपने खयाम में इज़्तिराब में है। बेटे ने आकर पूछा कि बाबा क्या दिल में खौफ आ रहा है कल का? नहीं, खौफ नहीं आ रहा, क्या तुमने हुसैन के खेमों से अल-अतश की सदाई नहीं सुनी? ये कहाँ का इंसाफ है कि हमारे तो घोड़े भी पानी पिए और हुसैन के छोटे छोटे बच्चे भी आसे रहे।
तीन दिन हो गए हुसैन के बच्चों को पानी नहीं मिला बस, और मुस्तरिब उस एतबार से एक मरतबा सुबह आशूर आई मुनकलिब हो गया, और सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मुनकलिब हो गया ऐसे कि बस अपने आप अपने हाथों को गर्दन में बांध दिया उसने, कहा मेरे हाथों को बांध, आंखों में पट्टी बांध दी, शबे है और की तौबा कबूल करने वाले हुसैन, शबे जुमा शबे तौबा है, मगफरत की रात है, हम आ रहे हैं आपकी खिदमत में, हमारे भी हाथ में बोला कबूल कर ले बोला। और का बेटा साथ साथ था, सुनते जाइएगा, और का बेटा साथ साथ था, और के आंखों में पट्टी है, नजर झुका के चल रहा है, बेटे ने दम, अरे बेटा तूने तकबीर क्यों कही, हुर ने पूछा, कहा बाबा वो शबीह रसूल अली अकबर आस्ते आस्ते आगे आ रहे हैं। एक मरतबा बेटे ने फिर कहा अल्लाहु अकबर, कहा बेटा अब तक भी कहा बाबा आलमदार हुसैन अबुल फजल अब्बास, अबुल फजल अब्बास आगे आ रहे हैं। एक मरतबा बेटे ने फिर कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कहा बेटा बार बार तकबीर क्यों कहता है, कहा बाबा खुद फातिमा का हुसैन इब्रानी। मौला हुसैन खुद तशरीफ ला रहे, अजीज और रो लेना, अल्लाह जाने फिर कौन अगले बरस जिंदा रहेगा। आगे बढ़े, ऐसे ऐसे आगे बढ़ते हैं, अपने आप को कदमों में गिरा दिया, हल्ली मिन तौबतिन, मौला क्या मेरे लिए कोई तौबा बची है, माफी मांगने के लिए आया हूँ, पलटने की कोई राह है, हुसैन करीम इब्ने करीम है, हुसैन ने माजी याद नहीं दिलाया हुर को, ऐ हुर तुमने हम पर पानी बंद किया था, तुमने हमारा रास्ता रोका था, ना हुसैन करीम बाप का करीम बेटा है, हुर को उठाया, हुर की दाढ़ी पर हाथ रखकर का इरफान आसक, ऐ हुर अपना चेहरा उठा ले, शर्मिंदा ना हो, हुसैन को देख, अंत हुर्रन फिद दुनिया वल आखिरा, तो दुनिया में है तो दुनिया में भी आजाद है, आखिरत में भी आजाद है। अल्लाह अकबर, एक फर्ज जबान के शायर ने कहा है गोया के इमाम हुसैन ने कहा तू अज इमरोज हुर जहराई, ऐ हुर तू आज जहरा का आजाद किया हुआ है, कतरे ही बूंदे ही व दरिया ही, तू एक कतरा था लेकिन आज दरिया बन गया है, तू खानदान जहरा के साथ जुड़ गया है, इसलिए कि हुर के दिल में एहतराम फातिमा था कि जो हुर को बचा गया, जानते ना जब हुर ने रास्ता रोका था, हुसैन ने कहा था सकलत का उम्म के या हुर, ऐ हुर तेरी माँ तेरे गम में बैठे, हुसैन जैसे ही जुमला का हुसैन जानते थे, क्यों हुसैन किसी को ऐसा जुमला कहेंगे, क्यों हुसैन किसी को ऐसा जुमला कहेंगे तेरी माँ तेरे गम में बैठे, हुसैन जानते थे कि जब मैं इसे इसकी माँ का नाम लूंगा तो इसे मेरी माँ फातिमा जहरा याद आएगी। एक मरतबा और ने पीछे हट के कहा ऐ फरजंदे रसूल अगर किसी और ने मुझसे ये कहा होता तो मैं पलट कर उसकी माँ के लिए वैसे ही जुमला कहता, लेकिन मैं जानता हूँ आपकी माँ सैयदतुन निसाइल आलमीन है। जहरा हुर को बचा गया, हद ये कि हुर कहा करता था, हुर ने ये कहा मौला के पास आकर, मौला जब मैं अपने घर से चला था आपका रास्ता रोकने के लिए तो एक बीबी की सदा आई थी, ऐ हुर तुझे जन्नत मुबारक हो, मैं सोच रहा था रास्ता रोक रहा हूँ ये कौन बीबी मुझसे कह रही है, ऐ हुर तुझे जन्नत मुबारक हो, फातिमा जहरा ने हुर को बचा लिया, हुर की तकदीर को बदल दिया, बीबी फातिमा सलाम। बस अजीजो एक मरतबा हुर का बेटा चला, ताबे बयान नहीं है, मौला मैं अपने गुनाहों का कफारा चाहता हूँ, मैं गुनाहों का कफारा चाहता हूँ, उससे सबसे पहले और आया था खयाम के पास और खयाम के बाहर खड़े होकर कहता था आवाज बुलंद ए बीबियों मुझे माफ कीजिएगा मैंने आपका रास्ता रोका। ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने पयाम भिजवाया ए हुर हमने तुम्हें माफ किया है या अल्लाह, हुर क्या कैफियत होगी, जमीन करबला पर गिर गए, करबला की खाक अपने सर पर रखी। और उसके बाद कहते हैं मौला बस मेरे बेटे को पढ़ने की इजाजत है, मैं कफारा अदा कर दूं, हुर का बेटा चला, अली नाम है उसके बेटे का, जवान था, छोटा था, जब
आवाज ए मेरे बाबा जल्दी से आइएगा। हुर बहुत शुजा इंसान का नाम है, जितना जल्द हो सका। हुर कहता है मैंने अपने घोड़े को संभाला और मैं पहुंचा अपने बेटे के पास, तो मैंने देखा मुझसे पहले फातिमा का लाल, मुझसे पहले फातिमा का लाल मेरे बच्चे के जनाजे पर पहुंचे हुए थे। इमाम हुसैन, मैंने कहा मौला मुझे थोड़ी सी ताखीर हो गई, शर्मिंदा हूँ। कहा ए हुर कैसी बात करते हो, एक तो ये कि तुम मेरे मेहमान हो, क्या हुसैन मेहमान को जहमत देगा, दूसरा ये कभी किसी बूढ़े बाप को देखा है कि वो तन्हा अपने जवान बेटे के लाशे को उठाए, किसी बूढ़े बाप में ये दम नहीं है। और मैं तुम्हारे जवान को उठाऊंगा, हाथों को जोड़ के कहूंगा ए मौला जब आपके जवान अली अकबर ने सदा दी, हुसैन तन्हा थे कैसे पहुंचते, कभी उठे एक जुमला और मुझे कहने दे। हुर का बेटा जब शहीद हो गया तो फिर खुद हजरत हुर आते हैं, कहते हैं मौला अब मुझे मरने की इजाजत नहीं। हुर चले, मुख्तसर करूंगा, बेपनाह जंग की जमीन करबला पर जब गिरे तो हुसैन हुर के पास पहुंचे तो हजरत हुर की आंखें खून से पुर थी, इसलिए कि किसी ने पेशानी पर पत्थर मारा था और हुर की पेशानी से खून बह रहा था। हुसैन करीम है, हुसैन ने उस वक्त हिदायत के लिए कहा था सकलत का उम्मो का या हुर, ए हुर तेरी माँ तेरे गम में बैठे। अब हुसैन को उसका बदला अदा करना था, हुसैन ने कहा अंत हुर कमा सम्मत का उम्मो का हुर्रा, और तेरी माँ बहुत अच्छी थी जिसने तेरा नाम हुर रखा, उसके बाद एक रुमाल निकाला कहे हुर ये मेरी माँ फातिमा जहरा का कायनात का बेहतरीन तौबा हुर को अदा किया, हुर की पेशानी पर वो रुमाल हुसैन ने बांध दिया। मैं हाथों को जोड़ के अंदर उनका बोला कुछ देर के लिए रुमाल रख लीजिएगा, इससे के जब अली अजगर को तीर लगेगा खून का फव्वारा बुलंद होगा। शबे जुमा इस नीयत से कहते चले जाए मुख्तसर ज़ियारत अबाब दिल्ला हुसैन, दिल मगमूम में आंखों में आंसू है, कोशिश करें आंसू रुखसार तक पहुंच जाए। और तवाब बयान किया गया सब मिलकर कहे सलाम अलैका या वारिस आदम السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، ملك كده السلام عليك يا وارث محمد كليم الله، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، سيدنا کے فرزند آپ پر سلام، اے رسول اللہ کے نواسے آپ پر سلام، اے حبیب المومنین کے جگر گوش میوہ قلب آپ پر سلام، اے مولا ہماری قبول کر لیجئے دعاؤں کو، ہماری مغفرت قبول فرما لیجئے، توبہ قبول کرنے میں گناہوں سے معاف کر دے مولا۔ یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین